just count us down on this break, please, Mandir. Are the two captains there, Valusha? Are those the two captains? Yes. Both the twin team captains? Okay, let's get ready. Let's get ready. If they're not coming in the next 30 seconds, we're starting. Okay, just get them together. Get everybody together. Okay, stand. Please take a position. Are they going to be there in 30 seconds? Anybody else coming in 30 seconds? Floor. No, right? Okay. Stand by. Frame up, please. Handle 2. Stand by, Valusha. Look at the camera. Go to handle 2. Okay, EVS, record this. Audio, stand by. We'll be doing this. And 3, 2, 1, cue. We've witnessed crackers of games this evening. There's yet more to come. We have with us Karnataka Bulldozers versus Punjab this share. We have captains with us, Pradeep from Karnataka Bulldozers. We also have Rajiv, Priya, Sudeep. And we have Sonu Sood for Punjab this share and Navraj Hans as the vice captains for Punjab this share. We have with us our match referee who's going to toss the coin. Very crucial moment right now. Who's going to call this one? Okay, I'll take it. All right, what do you say? Heads, you'll say it? Head? Heads. Heads. Okay. Okay. Heads. What's he asked for? He's asked for heads? It's head. It is heads. So, you have won. What are you deciding to do today? We're going to bat first. Well, very clear. We're going to bat. Why are we batting first? No, I think we'll just come with open. This is the first game, actually. The last one got postponed. So we just want to play free of any kind of pressure. So we'll try to build up a good total so that the second team can play under some kind of pressure. Yeah. I think that's a great idea. All the best to you guys. Would you have probably batted first? ಮೊದಲನೇದಾಗಿ ಎಲ್ಲ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಕನ್ನಡಿಗರಿಗೆ ಸುದೀಪ್ ಅಣ್ಣನ ಕಡೆಯಿಂದ ಹಾಗೂ ಕರ್ನಾಟಕ ಬುಲ್ಡೋಸರ್ಸ್ ಕಡೆಯಿಂದ ನಮಸ್ಕಾರ ಯಾ ವಿ ವಾಂಟೆಡ್ ಟು ಬ್ಯಾಟ್ ಫಸ್ಟ್ ಬಟ್ ಇಟ್ಸ್ ಓಕೆ ಇಟ್ಸ್ ಅ ಟಿ10 ಸೊ ಎನಿಥಿಂಗ್ ಕ್ಯಾನ್ ಹ್ಯಾಪನ್ ಇಟ್ಸ್ ಅ ವೆರಿ ಶಾರ್ಟ್ ಯು ಸ್ಕೇರ್ಡ್ ಮಿ ದೇರ್ ರೈಟ್ ಇನ್ ದಿ ಬಿಗಿನಿಂಗ್ ಬಿಕಾಸ್ ಐ ವಾಸ್ ಟ್ರೈಯಿಂಗ್ ಟು ಕೀಪ್ ಅಪ್ ವಿತ್ ಆಲ್ ಆಫ್ ದಟ್ ದಟ್ಸ್ ಮೈ ಲ್ಯಾಂಗ್ವೇಜ್ ಕನ್ನಡ Well, it was really good to hear. Here you go. So we have the match going today and we have decided Sonu Sood has won the toss and decided to bat. Let's see how this one pans out for them. Very nicely done. And go to beauty. Well done. You're clear. I know. I was wondering what the hell is he saying for a moment. Oh, God, kill me. Okay, so that's the toss, guys. Clip it and keep it. How long is that toss? 30 seconds to us, guys. 30 seconds to us. The what? Blue. Check. Blue and has does blue have anything else? Okay, check. So we'll stay on blue. Okay. Four, three, two, one, roll it. Staying here, staying on blue. के समय बॉबी देओल ने कहा था हाय मैं क्या करूं लेकिन यहां पर बहुत कुछ कर दिया उनके बैट्समैन ने साकिब बने 12 रन बनाए राजा ने 17 रनों का योगदान दिया शब्बीर ने 19 अपूर्वा ने जोरदार बल्लेबाजी की 34 रन बनाए निर्धारित 10 ओवर्स में 111 यानी कि 111 गेंदबाजी की अगर बात करें रघु ने एक ओवर में 17 रन दिए सचिन 2 ओवर 13 रन एक विकेट आदर्श 2 ओवर 20 रन 2 विकेट सम्राट के खाते में कोई भी विकेट नहीं आया प्रिंस और नंदा के हिस्से में एक एक विकेट आया कुल मिलाकर के 111 रन बनाने में सफल रही मुंबई हीरोज की टीम आज एक अलग ही अंदाज दिखाई दिया विकेटों का पतन किस तरीके से हुआ था मुंबई हीरोज की पारी में देखिए पहला विकेट गिरा यहां पर दूसरा बल्लेबाज खो दिया था
शब्बीर के रूप में। ये तीसरा बैट्समैन राजा जो कि अच्छा खेल रहे थे, नियंत्रण नहीं रख पाए। शरद केलकर अपूर्वा जिन्होंने 34 रन बनाए थे, बहुत ही जोरदार बल्लेबाजी की थी इन कंडीशंस में, लेकिन असली परीक्षा अब होगी क्योंकि दबाव और साथ में आक्रमण। 112 रन बनाने होंगे तेलुगु वॉरियर्स को निर्धारित 10 ओवर्स में। राहें इतनी आसान नहीं रहेंगी तेलुगु वॉरियर्स की। कमेंट्री बॉक्स में मैं हूं मनोज दत्त और मेरे साथ हैं गुरकीरत सिंह आलूवालिया। हार्दिक स्वागत एक बार फिर से गुरु। धन्यवाद मनोज, बहुत अच्छा टोटल है ये मुंबई का। फिर दोबारा दोहराना चाहूंगा, पहले तीन ओवर बहुत क्रूशियल रहेंगे दोनों ही टीम्स के लिए। देखिए प्लेयर्स रेडी होते हुए, रितेश, बॉबी देओल, काफी ठंड है यहाँ पर। इस पारी के दौरान किस तरीके से बॉल को बाउंड्री लाइन के बाहर पहुंचाया मुंबई हीरोज के बल्लेबाजों ने, आप देख सकते हैं बॉल को पुल किया था, फील्डर मौजूद थे, हालांकि कोशिश जरूर की लेकिन बॉल बाउंड्री लाइन के बाहर निकल गई। सचिन जोशी आए थे गेंदबाजी करने के लिए, उनका स्वागत किया इस जोरदार स्वीप के साथ राजा ने। शब्बीर ने आते ही अपने इरादे प्रदर्शित कर दिए, अपूर्वा इन्होंने 34 रन बनाए थे इस पारी में, बहुत ही जोरदार स्ट्रोक्स लगाए और यहां पर देखिए किस तरीके से सीधा बॉल को डिस्पैच किया था बाउंड्री लाइन के बाहर 6 रनों के लिए। शब्बीर आलूवालिया इस पारी के दौरान 7 छक्के लगे थे मुंबई हीरोज के बल्लेबाजों ने, जब भी उन्हें मौका मिला उस बॉल को बाउंड्री लाइन के बाहर भेज करके दम लिया, दिखाया कि उनमें काफी दमखम है। अपूर्वा बहुत ही दबंग तरीके से बल्लेबाजी कर रहे थे, डेथ ओवर्स में जोरदार स्ट्रोक्स। फिलहाल यहां पर अखिल अकेनी और सचिन जोशी तेलुगु वॉरियर्स के दोनों ही ओपनिंग बैट्समैन। सोच बहुत महत्वपूर्ण रहेगी पहले तीन ओवर्स में, 18 गेंदें काफी महत्वपूर्ण। तेलुगु वॉरियर्स और मुंबई हीरोज की टीमें आमने सामने, 10 ओवर्स में 112 रन बनाने होंगे, 11.2 रन प्रति ओवर की दर से। जैसा कि हम चर्चा कर रहे थे गुरु, राहें आसान नहीं है, कंडीशंस बहुत अच्छी हैं, परफेक्ट पिच है, पिच पर बॉल बहुत अच्छी गति और उछाल के साथ आ रही है, बहुत तेज आउटफील्ड है, लेकिन कोशिश करनी पड़ेगी इन्हें दम लगा कर। बिल्कुल मनोज, तेलुगु वॉरियर्स की एक मैं चीज बताऊंगा आपको, इनको ड्यू का फायदा जरूर मिलेगा क्योंकि बॉल ग्रिप करना नहीं आसान होगा। ये देखिए विकेटों का पतन हुआ इस पारी के दौरान, देखिए जोश उत्साह, पहली सफलता मिली थी। हालांकि भिड़ंत होते होते बची, लेकिन अश्विन ने कोई गलती नहीं की, अंतिम समय तक बॉल के ऊपर नियंत्रण स्थापित किया। यहां पर तीसरा बल्लेबाज हो दिया था मुंबई हीरोज की टीम ने, सचिन जोशी थे गेंदबाज। शरद ने जोरदार शॉट खेलने की कोशिश जरूर की थी लेकिन मैदान का फर्नीचर अस्त व्यस्त हो गया। अपूर्वा के रूप में अंतिम विकेट खोया था मुंबई हीरोज की टीम ने। फिलहाल यहां पर तेलुगु वॉरियर्स की टीम पीसीएल में लगातार जोरदार प्रदर्शन करने में सफल रही है तेलुगु वॉरियर्स की टीम। मुंबई हीरोज के विरुद्ध आज 112 रन बनाने होंगे सेक्टर 16 चंडीगढ़ के इस मैदान में। दूधिया प्रकाश से पूरी तरीके से क्रिकेट मैदान आ चुका है मुंबई हीरोज की पूरी टीम। लेकिन इस मैच का जो सबसे अच्छा पहलू था, जो क्षण था, वो यही था जब बॉबी देओल ने टॉस जीता था और कहा था हाय मैं क्या करूं, कल मैं टॉस हारा था लेकिन मैच जीता था और आज मैं टॉस जीत गया हूं, चलो बैटिंग करता हूं। लेकिन उसके बाद मुंबई हीरोज के बैट्समैन ने बहुत ही जोरदार बल्लेबाजी की जिसका परिणाम ये रहा कि 112 रन बनाने होंगे तेलुगु वॉरियर्स को। फिलहाल सचिन जोशी और अखिल पारी की शुरुआत करने आए हैं।
तेलुगु वॉरियर्स के लिए? बॉबी देओल गेंदबाजी की शुरुआत करेंगे। कमेंट्री बॉक्स में हमारे साथ मौजूद हैं नवराज, पंजाब दे शेर, जिन्होंने अगला मैच खेलना है और कमेंट्री बॉक्स में अभी से हाथ खोलने के लिए आ गए हैं। देखते हैं कि कमेंट्री बॉक्स में किस तरीके से जलवे बिखेरते हैं। हार्दिक स्वागत नवराज। सत श्रीकाल जी, थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी। चलिए हम आपसे बातचीत जरूर करते रहेंगे और देखते हैं कि कॉम बॉक्स में आप किस तरीके से प्रदर्शन करते हैं। 70 mm की स्क्रीन पे तो आपके पास अच्छा खासा अनुभव जरूर है। ये मेरा डेब्यू है शायद कमेंट्री का, तो मुझे बड़ा, मेरा दिल जो है वो बहुत ज़्यादा स्पीड से धक धक कर रहा है। आई होप कि मैं कुछ ऐसा ना बोलूं जो ऑन एयर ऐसे ही चला जाए। नहीं नहीं, दिल पर काबू रखिए, दिल नहीं, पर नहीं, आपको नहीं। पानी पीना चाहिए ताकि दिल की धड़कन बिल्कुल बिल्कुल पर नियंत्रण रहे। DCL चंडीगढ़ में हो रहा है और अपने फैंस के सामने आप खेल रहे हैं, दबाव महसूस कर रहे हैं या खुशी? मुझे बहुत प्यार मिला इस धरती से, तो मुझे प्रेशर तो बिल्कुल नहीं, बड़ा प्राउड फील होता है यहाँ पे खेलना, बड़ा अच्छा लगता है। ये मेरे लिए बड़ी लकी ग्राउंड है, जब हमने यहाँ पे टीम लॉन्च की थी तो इसी ग्राउंड में मैंने 100 किया था पहले मैच। क्या बात है, शानदार शतक। या बिल्कुल प्रेशर नहीं, मुझे वेरी वेल प्लेड। ये हमारा कमेंट्री बॉक्स जहाँ से हम लगातार आपको बता रहे हैं कि CCL में क्या कुछ हो रहा है। व्हाइट बॉल के साथ शुरुआत हुई। सबसे बड़ा जो मुकाबला है, जो सबसे कड़ा प्रतिद्वंदी किसे मानते हैं आप CCL में? अभी तक तो मैंने जो क्लोजली देखा है वो सारी टीम बहुत अच्छा खेल रही हैं अभी तक, तो मैं अभी डिसाइड नहीं कर पा रहा हूँ कि कौन सबसे ज़्यादा, कौन सा स्ट्रॉन्ग टीम है। बस हम अपनी गेम पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, हम अपनी टीम से ही कंपटीशन में लगे अभी 2-3 दिन प्रैक्टिस की। मॉर्निंग में आपके CEO से बात हो रही थी, मैंने उनसे यही पूछा कि सभी खिलाड़ी अलग अलग एरिया से संबंध रखते हैं, तो प्रैक्टिस कैसे करती है, कितना समय दे पाती है प्रैक्टिस के लिए? प्रैक्टिस बिल्कुल आपने सही बोला, कुछ प्लेयर्स हमारे पंजाब से हैं, कुछ प्लेयर दिल्ली रहते हैं, कुछ प्लेयर्स बॉम्बे रहते हैं, तो थोड़ी सी दिक्कत ज़रूर आती है प्रैक्टिस करने में, इकट्ठे होने में, लेकिन सभी अपनी अपनी जगह पे हमेशा प्रैक्टिस कर ही रहे हैं पहले दिन। तो भी क्रिकेट की प्रिपरेशन के लिए क्या कुछ करते हैं, किस तरीके से शेड्यूल बनाते हैं फिटनेस के लिए, नेट प्रैक्टिस के लिए, कैच प्रैक्टिस के लिए? फील्डिंग बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है क्रिकेट के मैच में। पंजाब में तो मैं अमृतसरी कुलचे खाता हूँ खेलने से पहले, साथ में पनीर मखनी। अमृतसरी कुलचे का नाम लिया, मुंह में पानी आ गया। देखा फिर हमारा कुछ तो फायदा होना चाहिए आने का। पंजाब वैसे भी संतों पीरों की धरती है और उसके साथ साथ स्वाद की भी। बिल्कुल, बहुत सुरीली धरती भी है। पंजाब की मिट्टी की जो गंध है उसका एक अलग ही स्वाभिमान है, एक अलग ही अभिमान है। अगर आप पंजाब में आए तो महसूस करेंगे, गर्व महसूस करेंगे कि आप शेरों की धरती पर हैं। बिल्कुल, दुनिया में कहीं से भी हम, क्योंकि हमारा प्रोफेशन ऐसा है कि हम कभी किसी जगह पे होते हैं, कभी किसी जगह पे होते हैं, परफॉर्म कर रहे होते हैं, लेकिन जैसे ही पंजाब की टिकट देखता हूँ मैं, कहूँ मैं पंजाब जा रहा हूँ, तो एक अलग ही फील होता है। इस बीच में बहुत बढ़िया फील्डिंग, जय भानुशाली, चौका हो गया कि नहीं, रोक लिया उन्होंने, चौका नहीं था, जय मौजूद थे जिन्होंने बॉल को अपने पैर की मदद से रोका था। इस एक्शन रिप्ले से पता लगेगा, फुल टॉस पर लिया था सचिन जोशी ने, गैप मौजूद था, लेकिन मैसी बीच में आ गए। मैसी देखिए, लगातार 2 बार ड्रिबल किया, 3री बार सफल रहे, बहुत बढ़िया कोशिश, क्योंकि डाइव लगाने का समय नहीं था। अगर यहाँ पे नवराज डाइव करते तो निश्चित रूप से बाउंड्री रोक बिल्कुल। हाँ, लेकिन ये मैंने देखा कि बॉम्बे के जो जितने भी प्लेयर्स हैं खासकर फील्डिंग में बहुत ध्यान देते हैं, मैं क्योंकि इनके साथ बहुत बार प्रैक्टिस कर चुका हूँ बॉम्बे में, इनकी फील्डिंग और बॉलिंग दोनों ही बहुत अच्छी है। बढ़िया शॉट, अखिल बहुत ही ठोस बल्लेबाज है और डट करके बल्लेबाजी करते हैं, CCL में आप उन्हें फॉलो कर रहे होंगे, अखिल की बैटिंग के बारे में क्या बताना चाहेंगे? मैंने पहली बार साउथ में ही देखा था खेलते हुए, और मुझे लगा टेक्निकल साउंड एक्टर, मतलब जो एक तरह टेक्निकल साउंड क्रिकेटर भी है और मतलब मज़ेदार क्रिकेटर है, बड़ा दलेर क्रिकेटर है। टेक्निकल साउंड एक्टर और साथ में जो एक्टिंग है वो विरासत में मिली है उन्हें। वो तो है विरासत को बहुत ही बाखूबी आगे लेके जा रहे हैं। बिल्कुल, उनके ब्लड में ब्लड में
लेकिन बहुत अच्छे इंसान हैं अकेले, आपको उनसे मिलते ही हैं, बहुत ग्राउंडेड, बहुत प्यारे, बहुत हम्बल बंदे हैं। मैं जब भी मिला हूँ बड़े वार्म से मिलते हैं, जब भी हम जाते हैं साउथ में तो बड़ा प्यार करते हैं, और मुझे बड़ा बीइंग अ कोऑनर ऑफ पंजाब द शेर, मुझे बड़ा ऐसे गर्व महसूस होता है कि हम CCL इस बार कर रहे हैं होस्ट, और सभी लोग हमारे यहाँ आए हैं, मुझे तो ऐसे लग रहा है जैसे भगवान आया है। अब बात है, यही तो खासियत है पंजाब की कि मेहमान को भगवान समझते हैं। वाइड के रूप में एक रन मिलेगा मिस्टर एक्स्ट्रास के खाते में, एक रन और जुड़ा। नवराज, अगर CCL के परिप्रेक्ष्य में बात करें तो आप 70 mm की स्क्रीन पर रहते हैं, उसके बाद क्रिकेट खेलने के बहाने कम से कम आपको ग्राउंड में तो आना पड़ता है ना फिटनेस करने के लिए, और सबसे जो स्किल है वो गेंदबाजी करना बहुत इंपॉर्टेंट है। जब भी आप गेंदबाजी करेंगे तो कम से कम जो आपकी वेस्ट है उस पर प्रेशर पड़ता है सर, इसीलिए मेरी मैं कोशिश करता हूँ मैं बॉल ना ही डालूँ। चलिए फिलहाल हम अपनी बातचीत जारी रखेंगे, एक ओवर हो चुका है, 7 रन तेलुगु वॉरियर्स। आपको बता दें कि कमेंट्री बॉक्स में हमारे साथ मौजूद हैं नवराज हंस, जो कि पंजाब देशी टीम के एक बहुत ही सक्रिय सदस्य हैं, एक्टर भी हैं, को ऑनर भी हैं, और बेहद महत्वपूर्ण भूमिका में रहते हैं, एक अलग ही स्टाइल उनका, पंजाब के बंदे हैं, पंजाबियों की शान वक्री, क्या बात है, एक एक गाना हो जाए पंजाबी में। गुड़ नाड़ो इश्क मिठा, ओए होए गुड़ नाड़ो इश्क मिठा, देखा फिर जैसे ही आपने गाना गाया वैसे ही वहां पर चौके की धमक देखने को मिली, मजा आ गया, मिडल स्पॉट ऑफ द बैट आई गेस। आपका गाना, चौका और साथ में भंगड़े की धमक, उसकी पहचान है पंजाब की, यही तो पंजाबियों की शान है, टोल देखिए किस तरह, वाह, दिस इज माय फेवरेट जेस्चर, जब एक बैट्समैन चौका मारता है और दूसरा उसको बोलता है वेल डन। ये स्टाइल विविन रिचर्ड ने शुरू किया था, रियली बिल्कुल, एक और जोरदार शॉट। ये आपने अभी गाना पूरा भी नहीं किया और दो चौके हो गए, तो गाना कब से पूरा तो कर दीजिए। अरे देखिए, अगर मैं और गाना गाऊंगा तो मुझे मुंबई वाले कहेंगे यार तू जब से गाना गा रहा था जाके हमें चौके बजने शुरू हो गए, क्योंकि वो भी मेरे दोस्त हैं, तो इसलिए हम बातें, मुझे लगता है हमें बातें करनी चाहिए, हमें गाना नहीं गाया, जब तक ब्रेक है चलो, जब तक वो बॉल उठाने गए हैं, आ गई बॉल वापस। आप अपने कप्तान के बारे में क्या बताएंगे? चलिए, हमारे कैप्टन बहुत एक बहुत कूल कैप्टन है, बहुत प्यारे हम्बल बंदे हैं, डॉट गया, ऐसा लगता है कि इस बार भाग्य ने साथ दिया, मुझे लगता है बहुत इजी कैच था इफ आई एम नॉट रॉन्ग, कमेंट्री बॉक्स से बहुत आसान दिखा, लेकिन जब हम अंदर मिड ऑन या मिड ऑफ पर, इसलिए तो मैंने बोला क्योंकि यहां से आसान लग रहा था। नहीं, कमेंट्री बॉक्स से तो बहुत कुछ चीजें बहुत आसान लगती है, देखिए मिड ऑन पर उन्हें अपने पोजीशन को चेंज करना पड़ा, मुझे लगा कि शायद ये पकड़ा जा सकता था कैच। रितेश देशमुख थे जो कि पूरी शूटिंग कंप्लीट करने के बाद चंडीगढ़ पहुंचे हैं, जैसे कि बातचीत में उन्होंने बताया था। जी जी, हमारा प्रोफेशन ही ऐसा है, कोई कहीं से आ रहा है, कोई कहीं से आ रहा है, मैं परसों पुष्कर था तो में आप और मैं साथ ही थे, हम साथ में थे, आपको मिले थे, देखिए। अब वहाँ पुष्कर में क्या कर रहे थे आप? पुष्कर में हम मजदूरी कर रहे थे, हमारा शो था। ये मजदूरी भगवान सबको दिला, गॉड इज द ग्रेटेस्ट, सही में परमपिता परमेश्वर की कृपा सभी पर बनी रहे, बिल्कुल, कोई तो है जो निजामे हस्ती चला रहा है वही खुदा है, बिल्कुल, जो सांस आ रही है उसके नाम से और जो जा रही है उसी के नाम से। पंजाब का फेवरेट क्रिकेटर, मतलब जो अभी खेल रहे हैं या जो कोई भी कभी भी? मुझे यूवी पाजी बहुत अच्छे लगते हैं, यूवी पाजी, यूवी पाजी के अलावा कोई और? यूवी पाजी, हरभजन पाजी से मेरा बड़ा प्यार है, बज्जी पाजी, तो मुझे बड़े
पंजाब पुलिस डीएसपी। क्योंकि मैं शायद बैट्समैन हूं, मेरा इसलिए ज्यादा यूवी भाजी को ऐसे लगता था कि शुरू से चोट लगी क्यों? ऐसे लगता है कि रितेश के हाथ में चोट लगी है और क्विक रिलीफ स्प्रेस आजकल मार्केट में आ गए हैं और उनकी जो कलाई है रिस्ट पर इंजरी हुई है। अच्छा, साथ में ढोल पड़ा है, मुझे लगा शायद ढोल थोड़ी देर के लिए प्ले करेंगे भाई जाके। इस बीच में कलाइयों का बहुत अच्छा इस्तेमाल। अभी दूसरा ओवर प्रगति पर है, 20 रन बिना किसी नुकसान के। तेलुगु वॉरियर्स बहुत ही चतुराई के साथ बल्लेबाजी कर रहे हैं दोनों बैट्समैन। दोनों ही बहुत, मैंने जैसे बोला, खासकर ये सचिन भाई, सचिन जोशी, ये भी टेक्निकली बहुत साउंड क्रिकेटर है, बड़ा अच्छा खेल रहे हैं, बड़ा कॉन्फिडेंट हैं दोनों। आज दोनों ही बैट्समैन की जो खासियत है ना, बहुत ही सूझबूझ, संयम और समझदारी के साथ बैटिंग करते हैं, अनुशासन दिखाते हैं बल्लेबाजी करते हुए। शरद आए हैं गेंदबाजी करने के लिए, लेकिन वो प्रभाव नहीं डाल पाए हैं दोनों ही बैट्समैन के ऊपर। आपको बता दें कि हमारे साथ मौजूद हैं नवराज हंस, पंजाब के शेर। फिलहाल इस बीच में बॉल फाइन लेग क्षेत्र में पहुंची, ठीक विकेट कीपर के पीछे, चौका, चार रन। एक बात है वैसे, जब भी हम चौका या छक्का बोलते हैं ना, एक अपनापन महसूस होता है। क्योंकि मैं हमेशा ऑडियंस में बैठ के चौका छक्का बोलता हूं, तो इसलिए मेरे दिमाग में वही चलता रहता है। चार रन तो मैंने कभी बोले नहीं। और कभी सिक्सर या बाउंड्री बोले तो अजीब सा लगता है थोड़ा सा। हाँ, वो मजा नहीं आता, वो अंदर से नहीं आती वो चीज। बिल्कुल। आज के मैच के लिए क्या प्लान है, क्या रणनीति है? बहुत सारे प्लान्स हैं, अभी कमेंट्री शायद दूसरी टीम भी सुन रही होगी, तो मैं प्लान अभी शेयर नहीं कर सकता। कोई छोटा मोटा कौन बॉलिंग की शुरुआत करेगा, फील्डर्स ऑन साइड में कितने होंगे, ऑफ साइड में कितने होंगे, यॉर्कर कब फेंकी जाएगी और कब चेंज ऑफ पेस होगा? ये आपने काफ़ी छोटी डिटेल मांगी है मेरे से पर आपको बस अभी कुछ क्षणों में पता लगेगा कौन ओपन करेगा, कौन बॉल करेगा पहला। अच्छा, आपकी टीम के साथ ना शेर शब्द जुड़ा हुआ है जी, और पंजाब में तो सिंह ही सिंह होते हैं जी जी जी, और साथ में शेर जी, तो क्या बताएंगे कि सीसीएल में शेर और सिंह कैसे करतब दिखाएंगे? मुझे करतब तो अभी दूसरे भी टीम्स बहुत स्ट्रांग हैं, तो हम घर से बहुत प्रिपेयर होके आए हैं कि कैसे खेलना, क्योंकि हमसे एक्सपेक्टेशंस भी बहुत हैं पंजाबियों को। बिल्कुल बिल्कुल, लोकल सपोर्ट बहुत रहेगी। फिलहाल यहाँ पर 27 रन बन चुके हैं, ये ओवर काफ़ी महंगा साबित हुआ है, 3 चौके। और हमारे साथ कमेंट्री बॉक्स में मौजूद है नवराज हंस, जिन्होंने बताया कि पंजाब की क्या खासियत है और चौका बोलने में उन्हें कैसा महसूस होता है। बड़ा मजा आता है चौका बोलने, रिकॉर्ड बजा। चलिए, बातचीत के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, आप हमारे कमेंट्री बॉक्स में आए। फिलहाल पारी के 2 ओवर्स हो चुके हैं, कुल स्कोर 27 रन तेलुगु वॉरियर्स। थैंक यू सर, थैंक यू फॉर हैविंग मी हियर। इस गेंदों के ऊपर 85 रन बनाने होंगे वॉरियर्स को अगर इस मैच में जीत हासिल करनी है। कमेंट्री बॉक्स में मैं हूं मनोजत, और एक बार फिर से मेरे साथ जुड़ चुके हैं गुरकीरत सिंह, हार्दिक स्वागत। धन्यवाद मनोज। 48 बॉल्स पे 85, क्या कहना चाहेंगे मनोज? राहें मुश्किल जरूर हैं लेकिन असंभव नहीं है, खेल के मैदान में कुछ भी संभव है। सिद्धांत आए हैं गेंदबाजी करने के लिए, बहुत ही शानदार शुरुआत तेलुगु वॉरियर्स की। सचिन और अखिल दोनों ने बहुत संभल करके बल्लेबाजी की है, बिल्कुल भी अतिरिक्त प्रयास देखने को नहीं मिला। अमूमन ऐसा होता है कि जब भी आप 10 रन से ऊपर का औसत ढूंढ रहे होते हैं तो उसमें कहीं ना कहीं आप
ऐसी गलती जरूर कर जाते हैं कि जिससे कि आपके ऊपर बराबर दबाव बनता चला जाता है, लेकिन इन दोनों ही बैट्समैन ने बहुत अच्छी शुरुआत दी है अपनी टीम को। इस बहुत बढ़िया चलती हुई वॉरियर्स के लिए, कोई विकेट उन्होंने नहीं खोया है अभी तक। बढ़िया स्ट्रोक यहां पर, 6 रन मिल सकते हैं। हम चर्चा कर रहे थे कि सही समय पर सही गेंद का चयन करना और बॉल को बाउंड्री लाइन के बाहर भेजना, वही सब कुछ फिर से देखने को मिला। सचिन जोशी ने बहुत अच्छा पोजीशन कर लिया अपने आप को अंतिम समय में, जो रिस्ट रोटेशन था इस शॉट को खेलने के लिए वो बहुत अच्छा था। बहुत ही तकनीकी रूप से बहुत ही सक्षम और संपन्न खिलाड़ी हैं सचिन जोशी, जिसका उन्होंने इस छक्के के माध्यम से प्रदर्शन किया। पिछला शॉट ने चेकिंग लगाया था, इस बार कट किया, जो कि इस बात को दर्शाता है कि विकेट के दोनों ओर स्ट्रोक्स लगाना जानते हैं सचिन जोशी। फिलहाल चलते हैं खुशी के पास। या सो वी हैव कयूम फ्रॉम तेलुगु वॉरियर्स। हेलो। ओके, सो यू हैव अ ह्यूज टारगेट टू हैव 11 रन्स पर ओवर, सो हाउ आर यू गोइंग टू अचीव दिस? We chase more than this target before, like 120, we chased 120 before also. So definitely we are going to be successful at this target because गेंदबाजी में बहुत अच्छा परिवर्तन किया कप्तान ने। यहाँ पर बहुत बड़ा झटका लगा सचिन जोशी के रूप में, जो कि अच्छी बल्लेबाजी कर रहे थे, लेकिन इस बार ऐसा लगता है कि बॉल थोड़ा सा रुक करके आई। देखिए रिस्ट में थोड़ा सा परिवर्तन किया बॉलर ने वहां पर, तो रीड नहीं कर पाया बैट्समैन और सीधा कवर्स के हाथ में। ऐसा लगा कि आगे की बॉल थोड़ा पीछे खेल गए, अगर ऑन द राइज खेलते थोड़ा आगे से खेलते तो निश्चित रूप से बेहतर परिणाम प्राप्त कर सकते थे। फिलहाल 15 रन बना करके डग आउट में लौट रहे हैं। 36 के युग पर पहला विकेट खोया है मुंबई हीरोज की टीम ने। सचिन के आउट होने के बाद सुधीर बाबू आए हैं बल्लेबाजी करने के लिए, और जब मैदान में आ रहे थे तो मुंबई हीरोज के फील्डर बोल रहे थे ये भी अपना है, यानी कि घबराने की जरूरत नहीं है, लेकिन 2 विकेट गेंदबाजी करें सुधीर को। सचिन के रूप में पहला विकेट खोया, देखिए किस तरीके से आउट हुए थे। तो थोड़ा सा आगे से खेलते तो निश्चित रूप से, जैसा कि हम चर्चा कर रहे थे, गेंद और बल्ले के बीच में अच्छा संपर्क स्थापित कर सकते थे और थोड़ा सा बॉल तेज गति के साथ भी आए। अखिल स्ट्राइक पर, और एक कैच हो सकता था लेकिन 4 रन मिलेंगे अखिल को यहां पर। ऐसा लगता है कि शायद अखिल ने यह सोचा है कि सचिन के आउट होने के बाद आप उन्हें थोड़ा सा हाथ खोलने का मौका रहेगा, इसलिए उन्होंने जोरदार कट लगाने की कोशिश की, अतिरिक्त उछाल देखने को मिला, कंधे का अच्छा उपयोग किया था। बॉल ने बैट का बाहरी हिस्सा लिया, हालांकि विकेट कीपर ने कोशिश जरूर की थी बॉल को लपकने की, लेकिन उनकी पहुंच से दूर। जानते एक बार दोनों हाथ आसमान की तरफ किए जरूर थे, लेकिन विकेट कीपर के पास कोई मौका नहीं था। 43 गेंदों के ऊपर 71 रन बनाने होंगे। चेंज ऑफ पेस था, मौका रहेगा आउट करने का, और इसी के साथ यहां पर तेलुगु वॉरियर्स ने दोनों महत्वपूर्ण खिलाड़ी
खो दिए हैं सचिन जोशी जो कि थोड़ी देर पहले आउट हुए थे। और यहां पर बहुत बड़ा झटका तेलुगु वॉरियर्स को, अखिल अकीनी टीम के कप्तान जो कि अच्छा खेल रहे थे, बॉल की पिच तक नहीं पहुंच पाए थे, थोड़ा दूर रह गए जैसा कि एक्शन रिप्ले में हमने देखा, ताकि मौजूद थे जिन्होंने कोई गलती नहीं की और दूसरा झटका लगा तेलुगु वॉरियर्स की टीम को। अखिल अकीनी 15 रन बना करके फिलहाल आउट हो चुके हैं। सिद्धांत को सफलता मिली है 41 के योग पर, दो बल्लेबाज आउट मुंबई हीरोज के। यहाँ पर दो झटके लग चुके हैं तेलुगु वॉरियर्स को, बहुत बड़ा विकेट जैसे पंजाबी हैं बोलते हैं, कप्तान साहब को आउट किया वहां पर, अश्विन बाबू आए हैं। देखिए क्यों आए हैं अश्विन बाबू, ये कारण है उनका पिच पर आने का, काफी देर तक बॉल हवा में, बहुत अच्छा नियंत्रण बॉल के ऊपर, आखिरी समय तक निगाहें टिकाए रखी, और सबसे अच्छा ये था कि वो फ्लो में पीछे जाते चले गए। बहुत अच्छी टेक्निक थी मनोज, मैं कहूंगा कैच पकड़ने की बहुत अच्छी टेक्निक। चलते हैं एक बार फिर से खुशी के पास। ओके सो नाउ टू विकेट्स हैव फॉलन डाउन, सो नाउ डू यू स्टिल फैंसी योर चांसेस टू विन? डेफिनेटली, वी हैव लाइक अ प्रिंस नेक्स्ट बैट्समैन आदर्श इज देयर एंड सो मेनी पीपल देयर, टिल वी हैव 8 down, we have still strong batting, so definitely we're going to change. Well bowled, Raja, well bowled. We have Sudhir Babu's playing, definitely, like, it's not that, lovely. I think 9 per hour is enough right now, the situation is right now, so definitely we're going to chase better, I think we're going to finish in 9.5 hours, like something. So in your team, whom do you consider the best batsman? Right now, Sudhir Babu and Ashwin is playing. We have a little hope on him and Ashwin. Definitely Ashwin going to be stay till last 10 hours. So if he stays till 10 hours, definitely we're going to win. So how is the whole atmosphere in the whole team, as always? How is it? See, the lot of chill outside, but in our body we are fully hot. Like, you know, we're pumped up. With the all team, like, you know, बहुत अंदर से गर्मी भरा हुआ है पूरे प्लेयरों के पास। You can see that you are very much passionate cricketers for sure. Definitely, definitely, we are more like we love. Hey, good bowling, Raja. Good bowling. After the movies, we give consider like this is the second part in our life. You know? Cricket is the second thing in our life. Thank you so much, sir. Thank you, thank you, thank you, thank you. Lovely bowling, Raja. एक्टिंग के बाद क्रिकेट का दूसरा स्थान, जैसा कि बताया तेलुगु वॉरियर्स के खिलाड़ी ने 39 गेंदों के ऊपर 68 रन, गैप काफी है 68 और 39 के बीच में, और यहां पर एक और विकेट का बटन, बहुत बढ़िया बॉलिंग, विकेट टू विकेट करते हुए बोल्ड कर दिया वहां पर बैट्समैन को, मुश्किलें बढ़ चुकी हैं इसी के साथ तेलुगु वॉरियर्स की, तीन बल्लेबाज एक के बाद एक पवेलियन में लौट चुके हैं और अब यहां से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एफर्ट करना पड़ेगा तेलुगु वॉरियर्स को, कट करने की कोशिश की थी हालांकि कोई जरूरत नहीं थी, अगर बॉल को सीधे बैट से भी खेलते तो संभावना थी एक रन की, या यूं कह लीजिए कि
गेंदबाज ने अपने जाल में फंसा लिया राजा ने सुधीर को। फिलहाल 44 रन की विकेट के नुकसान पर, दो के योग पर सुधीर आउट होकर के डगआउट में। बॉल बनाने की कोशिश की थी अंपायर के ऊपर, लेकिन नॉट आउट आस्था से सुनाई दिया। उनको बहुत अच्छा ग्रिप करके रिलीज कर रहे हैं राजा। हालांकि उन्होंने दो बार अनुरोध किया, हाउ इज दैट, लेकिन अंपायर की तरफ से गोइंग डाउन द लेग साइड। प्रिंस और अश्विन चारों ओवर हो चुके हैं 45 रन तीन बल्लेबाज फिलहाल डगआउट में तेलुगु वॉरियर्स के। दोनों टीमों के रनों का अगर कंपैरिजन करें तो आप देख सकते हैं हीरोज ने बनाए थे 49 रन एक विकेट के नुकसान पर, वहीं 3 विकेट खो दिए हैं तेलुगु वॉरियर्स ने और 5 रन का मैं यानी कि 44 के योग पर है तेलुगु वॉरियर्स। लक्ष्य 112 रनों का निर्धारित 10 ओवर्स में 36 गेंदें बची हुई हैं 67 रन। अपूर्व जिन्होंने बढ़िया बल्लेबाजी की थी, 34 रन बनाए थे, जोरदार छक्के लगाए थे उन्होंने। मुश्किलें यहां बढ़ती हुई डिफेंडिंग चैंपियंस, यहां पर दो ओवर उन्हें काफी बड़े चाहिए। यहां पर खेल के मैदान में अगर ग्लैमर हो तो उसका भी एक अलग मजा है, एक अलग एनर्जी लेवल आपका बढ़ जाता है। बिल्कुल, जैसे आपने गाना सुना होगा, हर हंसी चीज का मैं तलबगार हूँ, खूबसूरती का एक अलग ही मजा। बिल्कुल सही मनोज। बिल्कुल एक्सरसाइज तो करनी पड़ेगी, आप तेलुगु वॉरियर्स के खिलाड़ी हैं और पंजाब में खेल रहे हैं, वहाँ पर टेम्परेचर लगभग 35 डिग्री और यहाँ पर 15 डिग्री, और हो सकता है जब आपकी बैटिंग आए तो वो 12 डिग्री हो जाए। अच्छी बॉलिंग करते हैं, जैसे मैं आपको बता रहा था कि लेफ्ट आर्म स्पिनर होना कितना ज़रूरी है टीम में, मुंबई के पास वो भी है। बैटिंग भी बहुत बढ़िया आज की है मुंबई। हालांकि पारी का 5वां ओवर चल रहा है, 47 रन औसत खराब नहीं है तेलुगु वॉरियर्स का, लेकिन जो 3 विकेट खोए हैं उससे थोड़ी सी मुश्किलें बढ़ी हुई हैं। अच्छी फील्डिंग, और 63 रन। देखिए बहुत अच्छा पोजीशन किया मिस्टर 360 यानी कि एबी डिविलियर्स, बिल्कुल उसी अंदाज में। एक बार दोबारा कोशिश वहीं पे करते हुए, वाइड बॉल का इशारा अंपायर का। अच्छी टेक्निक दिखा रहे हैं यहाँ पर प्रिंस, वेट कर रहे हैं बॉल का, आने दे रहे हैं अपने पास बॉल को। इसी के साथ 50 रन पूरे कर लिए हैं तेलुगु वॉरियर्स ने।
कम से कम एक खुशी की बात हो, निराशा के क्षण तीन विकेट होने के बाद, लेकिन एक बार जब 50 रन बन जाते हैं तो थोड़ा सा रिलैक्स महसूस करते हैं। और हम खुशी की बात कर रहे थे और खुशी हमें स्क्रीन पर दिखाई दे रही है, चेहरे पर ज्यादा है मुस्कान, खुशी के साथ साथ मुस्कान भी। बहुत बढ़िया से फ्लिक किया उसे फाइन लेग की दिशा में और एक सिंगल लिया। पता है इस टाइम विकेट्स रखना कितना जरूरी है, यहाँ पर जो सोच होती है ना बैट्समैन की वो बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि प्रेशर आपके ऊपर है, विकेट आप खो चुके हैं, लेकिन आपको वहां पर एक सिपाही की तरह, एक वॉरियर की तरह संघर्ष करना है। या ये सोच लीजिए कि आपकी बंदूक में आखिरी गोली है और सामने 112 रनों का लक्ष्य है। फिलहाल यहाँ पर एक और विकेट खो दिया, यहां से मुश्किलें बढ़ चुकी हैं तेलुगु वॉरियर्स की। मुंबई हीरोज के पास मौका तालियां बजाने का, एंजॉय करने का, उत्सव मनाने का, क्योंकि एक और बल्लेबाज डगआउट में भेज दिया है अपूर्वा ने। ऐसा लगता है शायद आज इनका दिन है। रन बनाए थे, जोरदार छक्के लगाए और अभी भी जो इंटरसेप्शन था वो विद इन विकेट टू विकेट था, लेकिन जिस तरीके से विकेट कीपर की पोजीशन हमने देखी एक्शन रिप्ले में, लेग स्टंप के बाहर ये पॉइंट ऑफ इंपैक्ट ऐसा हो सकता था कि शायद विकेट में ना होता। फिलहाल प्रिंस 5 रन बना करके डगआउट में लौट रहे हैं, 52 के स्कोर पर 4 विकेट खो दिए हैं तेलुगु वॉरियर्स ने। रन 4 विकेट के नुकसान पे तेलुगु की टीम, 5 ओवर्स में बड़ा लक्ष्य उनको हासिल करना है, 30 गेंदों पे 60 रन बनाने हैं। अश्विन 4 गेंदों पे 4 रन बना के खेल रहे हैं और नंदा आए हैं उनका साथ देने के लिए। एक अच्छी शुरुआत हुई थी तेलुगु के लिए, लेकिन पूरी तरीके से निश्चित रूप से जितनी हम उम्मीद कर रहे थे उस हिसाब से तेलुगु की टीम ने बाद में परफॉर्मेंस नहीं दी। और अब बॉबी के हाथ में गेंद है और ये देखना होगा कि किस तरीके से वो परेशानी में डालते हैं, लेकिन अभी जो स्थिति है वो 12 रन प्रति ओवर के हिसाब से इस मैच को जीतने के लिए रन बनाने हैं तेलुगु को। और मेरे साथ हैं मेरे साथ ही कमेंटेटर राशिद, कैसे देख रहे हैं अभी इस मैच को? शुक्रिया अंकित। तो कश्मकश भरा मुकाबला, क्योंकि 30 गेंदें मात्र बाकी हैं और 60 रन का विशाल का लक्ष्य इनको हासिल करना है, तो मुश्किल बहुत होगी। और क्या नंदा शोर, क्योंकि अभी अभी मैदान पर पहुंचे हैं, ये किस तरीके से बल्लेबाजी करेंगे वो देखना दिलचस्प रहेगा। लेकिन फिलहाल मुंबई हीरोज की गिरफ्त इस मुकाबले पर बन चुकी है, क्योंकि हमने देखा पिछले मुकाबले के अंदर एक रन अबॉल सिचुएशन थी और उसके बावजूद टीम मैच को बचा नहीं सकी थी, लेकिन यहाँ पर बहुत मुश्किल। लेकिन शॉर्टर फॉर्मेट ऑफ क्रिकेट के अंदर मैं बार बार कहता हूँ कि ये लक्ष्य, ये टारगेट गेटेबल है, 30 बॉल्स 60 रन ईजली गेटेबल इन शॉर्टर फॉर्मेट। सही, और यहाँ पे रनर्स का थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया था, की वजह से रनर के लिए कॉल किया था यहाँ पे बैट्समैन ने और अश्विन थे, उन्होंने कहा कि मुझे रनर की ज़रूरत है और उनको दे दिया गया है। और रूल्स हैं, दो प्लेयर्स आपको नॉमिनेट करने होते हैं डिस्पाइट इंजरीज, जो आपको अगर कोई ऐसी सिचुएशन आती है तो हर टीम को टॉस के टाइम पर दो ऐसे प्लेयर्स का नाम बताना होता है जो रनर की भूमिका निभा सकते हैं। फिलहाल नए ओवर की शुरुआत, गेंद ऑफ स्टंप थोड़ा सा बाहर, लेकिन अंपायर थोड़ा सा वहां पर दुविधा में थे और बल्लेबाज भी अंपायर की तरफ आशा भरी नजरों से देख रहे थे कि क्या ये वाइड करार दी जाएगी। देखिए जिस तरीके से आउट हुए, बहुत अच्छी गेंद थी, बहुत ही खूबसूरत, और अगर मैं कहूँ कि सबसे बेहतरीन गेंद अभी तक की मुझे ये लगी, एकदम जेन्युइन। जब लेफ्ट आर्म ऑफ स्पिनर बॉलिंग करता है ना, मिडिल स्टंप से टप्पा करके थोड़ा सा सीधी होती हुई गेंद, खूबसूरत गेंद, और इस पर विकेट। हीरोज के कप्तान बॉबी देओल एक बार फिर से
बैट्समैन स्क्वायर की दिशा में और दो रन आसानी के साथ मिलने चाहिए। जी हाँ, चौवन होता हुआ स्कोर दो रन की मदद से, 58 रन अभी भी चाहिए। 28 गेंदों पर बड़े स्ट्रोक्स लगाने पड़ेंगे, जरूरत है बड़े स्ट्रोक्स की, क्योंकि बिना बड़े स्ट्रोक्स के आप कुछ नहीं कर पाएंगे। ये इतने बड़े बड़े स्टार्स स्क्रीन पे दिख रहे हैं, नितेश देशमुख से थी, और ये देखना होगा कि 28 गेंदों पे 58 रनों का ये लक्ष्य किस तरीके से हासिल करते हैं। बहुत ज्यादा मैटर करता है, डॉट्स गेंदे बहुत मैटर करती हैं यहाँ पे। जो करना होगा अभी करना होगा, क्योंकि ये ओवर निकला और उसके बाद का ओवर निकला, फिर चीजें बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगी आपके लिए। बॉबी केतली गेंद, आक्रामक स्ट्रोक, गेंद हवा में लेकिन पहुंचेगी 6 के लिए। जिस बात की हम चर्चा कर रहे थे, संभावना सुनाई दी अश्विन को और लगा दिया एक लंबा छक्का चाव कॉर्नर पर। आंकड़ा यहां पर जरूरत भी है इसकी, छाल के खेला लॉन्ग ऑन के फील्डर के पास, खुद भाग गए रनर के होने के बाद भी। यहाँ उत्साह इतना अधिक था कि रन लेने के लिए भागते हुए नजर आए वहां पर अश्विन, लेकिन बढ़िया छह उम्मीद जगाते हुए अगर इस तरह के स्ट्रोक्स खेलेंगे तो फिर आपके लिए संभावनाएं सिद्ध रहेंगी। फिर से कदमों का इस्तेमाल किया था लेकिन चालाकी करने की कोशिश बॉबी की भी, स्टंप के थोड़ा सा बाहर गेंद को फेंक कर स्टंप की एक सिचुएशन पैदा करने की कोशिश कर रहे थे। फिर से एक और गेंद जो कि दिशा से भटकी हुई, और जो रनर है वो है नंदा के लिए जो कि नॉन स्ट्राइकर एंड पर स्पष्ट बल्लेबाजी कर रहे हैं। अब बची है गेंद 27-50 रन चाहिए, स्टिल गेटेबल। यहां पर चेंज ऑफ पेस किया, एक और सिंगल हाथ में दर्ज। नंदा आएंगे स्ट्राइक लेने के लिए जो स्क्वायर लेग एम्पायर के पास खड़े थे और नॉन स्ट्राइकिंग एंड पे उनका स्थान लिया था रनर ने। थोड़ी बहुत गफलत हुई थी मैच के इस ओवर के शुरुआत में भी और मैच के दौरान भी, हम बॉक्स में भी मेरी तरफ से। फिलहाल 43-49 रन बनाने हैं 26 गेंदों में। अश्विन नॉन स्ट्राइकिंग पे हैं और नंदा को अब हाथ खोलने हों। कट किया है लेकिन मिस फील्ड हुआ वहां पे और एक ही रन बनाने का। बिल्कुल बढ़िया स्ट्रोक था, गेंद और बल्ले के बीच बेहतर आवाज सुनाई दी। इस तरीके के स्ट्रोक्स खेलने से कॉन्फिडेंस बहुत बढ़ता है बल्लेबाजों का, और बॉबी यहां पर काफी अश्योर नजर आते हुए, आश्वस्त नजर आते हुए कि मुश्किल टारगेट अपोनेंट के लिए। गेंद थोड़ा सा अब यहां पर गीला होना शुरू, ये समस्या हमने कल भी देखी थी, हालांकि कल तो मैदान गीला था बारिश होने की वजह से, लेकिन आज व्यू फैक्टर यहाँ पर काम करता हुआ। मौका इस्तेमाल, बढ़िया स्ट्रोक कवर्स के ऊपर से, लेकिन उससे भी शानदार कैच। शाकिब जंप लेते हुए हवा में अपनी टोस पर बाउंड्री लाइन के एकदम करीब, और मैं कहूंगा कि ये तो छक्का था या कम से कम चौका था, इसको कन्वर्ट कर दिया उन्होंने विकेट में। पूरी टीम खुश है यहाँ पे, क्यों नहीं खुश होगी, देखिए किस तरीके से कदमों का इस्तेमाल किया, गेंद के पिच में भी चले गए, मुश्किल कैच होता है, बढ़िया तरीके से उसको लपका हुआ। बॉबी देओल भागते चले गए वहां पे, और ये शिखर धवन का अंदाज है, अपने जांग पे हाथ मारते हैं, पहलवानी वाली बात दिखाते हैं, दबंगई वाली बात। हालांकि ये मुंबई हीरोज की टीम है, और अश्विन बाबू आउट हुए 13 रन बना के 9 गेंदों पे, 64-5 विकेट के नुकसान पे तेलुगु की टीम।
मुश्किलें लगातार बढ़ती जाती हैं। अब 12 रन प्रति ओवर के हिसाब से रन चाहिए तेलुगु वॉरियर्स को, लेकिन अच्छी बात यह है कि अभी तक उन्होंने 10.67 की रन औसत के साथ रन हासिल किए हैं, लेकिन लगातार अंतराल पर क्रिकेट करते हुए 5 बल्लेबाज आउट होकर वापस लौट चुके हैं। लेकिन आपने सुना होगा उनके कप्तान का एक बयान कि उनके पास 6 से लेकर 7 ऑलराउंडर्स हैं, यानी कि बल्लेबाजी की अगर बात करेंगे तो बल्लेबाजी उनकी नीचे तक जाती है, नंबर 8 और 9 तक उनके पास बल्लेबाजी है। तो ऐसे में 24 गेंद 48 रन, ये इक्वेशन और T10 का फॉर्मेट, स्टिल होप्स अलाइव फॉर द वॉरियर्स। ये आउट, बहुत ही शानदार कैच वहां पे, बहुत बढ़िया रिटर्न कैच लिया एक ही एक्शन में, छोटी गेंद थी उसको वापस बॉलर की तरफ खेल गए और अबरुआ ने एक शानदार कैच लपका यहां पे 64 पे, ये छठा विकेट तेलुगु वॉरियर्स का। और अब मुझे लगता है ये स्कोर बना पाना 23 गेंदों पे 48 रन बहुत मुश्किल है। डिफेंडिंग चैंपियंस अब मुश्किल में नजर आते हुए एक बेहतर रिटर्न कैच खेलने के लिए गए थे गेंदबाज के सर के ऊपर से और पॉसिबली मिड विकेट के ऊपर से पुल करना चाहते थे। देखिए यूं अपूर्वा की फ्लैटेड गेंद, शॉर्ट गेंद थी, चाहते तो उसको खेल सकते थे मिड विकेट पर, लेकिन रिटर्न कैच वहां पर अपूर्वा के लिए। हालांकि दूसरे प्रयास में उन्होंने इसको मुकम्मल किया और खुशी का कोई ठिकाना नहीं। बल्लेबाज आदर्श बालकृष्णन हुए विदा 0 पर और वॉरियर्स हैं 64 6 विकेटों के नुकसान पर। पीछे गेंद और इस गेंद को खेला वहां पर, एक रन बनाने अब बड़ी तेजी के साथ दूसरे रन के लिए पलटना चाह रहे हैं और इससे पहले की थ्रो है, 2 रन पूरा कर गए, 2 रनों के साथ स्कोर अब 66 रन। तो 2-2 रन बनाएंगे तो मैच के करीब जा सकते हैं, ये भी एक तरकीब यहां से अपना सकते हैं, 1-1 2 रन के साथ 1-2 ओवर खेलें और फिर देखें अगर 2 ओवर में 34-35 भी लपेटे जा सकते हैं उससे स्कोर भी बनाए जा सकते हैं। राशिद बिल्कुल हर गेंद पर अगर 2 रन हासिल करेंगे तो आपके लिए टारगेट इसी रहेगा। बाउंड्रीज आते रहे लेकिन बाउंड्रीज नहीं आएंगे, यहां पर आएंगे विकेट, एक और सफलता अपूर्वा को मिलती हुई, नीची रहती हुई गेंद थी, बल्लेबाज ने की गलती और खामियाजा उनको भुगतना पड़ा अपने विकेट के तौर पर, शानदार प्रदर्शन अपूर्वा का, क्लीन बोल्ड कर दिया, आम बॉल्स थी। रितेश देशमुख को देखिए भांगड़ा डांस कर रहे थे चंडीगढ़ में, पूरी खुशी यहां पर, ये बात होती है देखिए किस तरीके से, बहुत ही साधारण सा बॉलिंग रिटर्न आराम से करते हैं, थोड़ी सी नीचे रहेगी और फिर ऑफ स्टंप बाहर उठा, क्या बात है, क्या बात है भाई, दिल जीत लिया आज इन्होंने, एक जेन्युइन ऑर्थोडॉक्स ऑफ स्पिन किया और उसके बाद एक बढ़िया आम बॉल पाया, हर्ष आउट हुए 2 गेंदों पे 2 रन बना के 66 7 विकेट के नुकसान। जबरदस्त वहां पर गेंदबाजी, हालांकि बल्लेबाज ने कहा कि उनके हाई पैड सर गेंद टच करते हुए गई है और जो टर्न देखने को मिली वो हैरत के अंदर डालती है, गेंद पिच हुई थी मिडल और लेग स्टंप पर और ऐसा लगा कि शायद विकेट कीपर को एक और इस पार एक और बेहतरीन गेंदबाजी का प्रदर्शन, दिल जीत लिया इस खिलाड़ी ने, 2 विकेट हासिल किए हैं इस ओवर के अंदर और जब बल्लेबाजी कर रहे थे तो सभी ने देखा कि किस तरह से 3 लंबे छक्के उन्होंने लगाए और गेंदबाजी में शानदार हाथ दिखाते हुए।
अंतिम गेंद पे आया एक रन और इस ओवर से सिर्फ आया तीन रन, सात ओवर के बाद सड़सठ सात विकेट के नुकसान पे। टारगेट को हासिल करने के लिए असाधारण बल्लेबाजी करनी पड़ेगी। 18 गेंदें हैं और 45 आवश्यक है, लगभग 15 की औसत के साथ रन बनाने होंगे वॉरियर्स को। लेकिन अपने नाम के मुताबिक इस टीम ने बार बार दिखाया है। ये देखिए अपूर्वा का बेहतरीन विकेट, आम बॉल थी, नीचे रही थोड़ी सी, ये उनको फायदा हुआ। नए ओवर की शुरुआत यहां पर हो रही है, सिंगल हासिल करेंगे जबकि गेंद को प्लेस किया था लॉन्ग ऑन की तरफ। सिंगल स्टबल से बहुत मुश्किल में आएगी नहीं हीरोज। देखिए हीरोज का नाम लिया और स्क्रीन पर हाजिर है हीरो दबंग सुल्तान सलमान खान। बिल्कुल सही, और के लिए ये मौका भी बड़ा शानदार है क्योंकि उनकी टीम यहाँ पे बहुत मजबूत लग रही है। 17 गेंदों पे 44 इस विकेट पे बनाना देखिए मुश्किल है क्योंकि अभी मैं गया था इनिंग्स ब्रेक में और ने बात भी की थी मुंबई के खिलाड़ियों से और उसके ऊपर भी बात की थी, तो कोई ओस नहीं है, कोई ड्यू नहीं है और आउटफील्ड बिल्कुल अभी भी सही है और बॉल अभी भी बढ़िया से ग्रिप हो रहा है, तो मुझे नहीं लगता अब कोई परेशानी होगी। तो बॉलर्स के लिए तो बहुत ही अच्छी बात है और फिर उस स्थिति में 17 गेंदों पे 44 बनाना जबकि आपके पास सिर्फ 3 विकेट बचे हैं मुश्किल है। गिरफ्त में है मुकाबला पूरी तरह से मुंबई हीरोज के। राजा ग्रेट बॉलिंग है, खेलने की कोशिश इसमें उतनी खास नहीं, एक रन यहां पर और हासिल होगा। तो जैसा मैं बार बार कह रहा हूं कि सिंगल्स और डबल्स से हीरोज को बहुत ज्यादा मुश्किल का सामना नहीं करना पड़ेगा। एक एक गेंद के साथ प्रेशर और अधिक बढ़ता हुआ और वॉरियर्स के बल्लेबाजों की आप बॉडी लैंग्वेज देखें तो उतना पॉजिटिव नजर नहीं आती। शॉट खेलने की कोशिश, गेंद हवा में, खिलाड़ी इसके नीचे और पकड़े गए। शाकिब एक बार फिर से सेफ हैंड्स का मुजाहरा करते हुए, खुशी चारों तरफ दिख रही है। सुनील सेठी को देखिए क्या बता रहे हैं, क्या मुझे लगता है अच्छे कमेंटेटर होंगे वो, बहुत अच्छे से एनालाइज कर रहे हैं। साथ में उनके सलमान खान भी हैं, रितेश देशमुख को भी देख सकते हैं आप। देखिए किस तरीके से स्ट्रोक के लिए गए थे, थोड़ी धीमी भी थी गेंद, पूरी तरह से बल्ले पे नहीं आई राशिद और बढ़िया कैच वहां पे लिया। बिल्कुल एक्सप्लेन तो आपने किया लेकिन जिस तरीके से कैच को पकड़ा है ये सुनील शेट्टी ने बता दिया था कि रिप्ले इस तरीके से आया, कैच इस तरीके से मुकम्मल किया गया, खुशी का उनका ठिकाना नहीं और इस तरीके से बल्लेबाज हुए विदा। तो 8वां विकेट गिर चुका है 69 पर तेलुगु वॉरियर्स के लिए। तो तरुण ये हुए विदा 2 रन बनाकर 69 पर 8। रघुआ है नए बल्लेबाज मैदान पर बैटिंग करने के लिए, एबिलिटी इनके पास भी बहुत जबरदस्त है। पहली गेंद बैट पर जोरदार अपील, क्वेश्चन करते हुए अंपायर से, बहुत करीबी मामला नजर आता हुआ, बहुत ज्यादा करीबी था। राजा बॉलिंग कर रहे हैं, 6 रन दिया है अभी तक उन्होंने 1.4 ओवर में, 2 विकेट लिया है और देखिए कितनी अच्छी गेंद एक स्टंप के ऊपर शायद जा रही थी और इस बीच बहुत ही शानदार, लेकिन क्या कैच लिया है, शानदार कैच, स्ट्रोक कितना खूबसूरत था लेकिन उसे विकेट में तब्दील कर दिया इस शानदार कैच ने और ये मुझे लगता है कि अंतिम
चांस था। अब नंदा वापस जा रहे हैं जो काफी देर से खेल रहे थे, उनके साथ एक रनर भी थे। 69 पे नवा विकेट गिरा है, 13 गेंदों पे 43 तो असंभव है बनाना इस विकेट पे। एक ही विकेट है आपके पास, अच्छी गेंद थी। अब देखिए स्ट्रोक के लिए गए, सही चॉइस था उनका, सीधे फील्डर के पास नहीं थी बॉल। क्या कैच लिया है, आला दर्जे का कैच, और ये रहेगा कैच ऑफ द मैच। मैं ऐसी पॉसिबिलिटी जाहिर करता हूं, जब प्रेजेंटेशन होगी तो इनको बेस्ट कैच के पुरस्कार से नवाजा जाएगा। फिलहाल एक और बल्लेबाज वापस लौटते हुए नंद किशोर, मात्र 2 की रन संख्या पर ये विदा हुए और नवा विकेट गिर चुका है 69 की ही रन संख्या पर। काम तमाम। आठवें ओवर की अंतिम गेंद पर आनी बाकी, समर टाइम है। बल्लेबाज फुल टॉस, गेंद हवा में, लंबा स्ट्रोक, लेकिन इस बार मिल जाएंगे 6 के साथ होती हुई समाप्ति। स्कोर पहुंच गया है 75 पर, 9 बल्लेबाज आउट हुए हैं, 8वें ओवर का खात्मा। ओवर के बाद 75 रन 9 विकेट के नुकसान पे, स्कोर कहीं से भी बेहतर नहीं दिख रहा है। और बैटिंग कार्ड भी देख लीजिए, 15-15 शुरुआती बैट्समैन ने की अच्छी शुरुआत के बाद एक ही बैट्समैन 2 रन में पहुंच चुका, वो है अश्विन, उन्होंने 13 रन बनाए। बाकी सारे बल्लेबाज 5-2-0-2-2, ये क्या है, ऐसे नहीं कर सकते। और ऑलराउंडर्स रख रहे हैं तो फिर आपको बनाने पड़ेंगे। ऑलराउंडर्स का कतई ये मतलब नहीं है कि वो सिर्फ दैट ही कैन बैट एंड ही कैन बॉल, ऐसा नहीं, उसको सब कुछ आना चाहिए और बेहतर करना होगा उसको। मुझे लगता है कि आप बड़े प्रशंसक हैं वॉरियर्स के। नए ओवर की शुरुआत हो रही है और पहली गेंद स्लोअर वन, रन की कोई गुंजाइश नहीं। और दोपहर को जब ऑफ द माइक बात हो रही थी तो आपने उस पर बात करेंगे, लेकिन ये देखिए किस तरीके से विकेट हासिल किया था, शानदार कैच, जंप लगाते हुए, डाइव करते हुए और क्लीन बोल्ड। इसी के साथ समापन होता हुआ वॉरियर्स की पारी का। 75 की रन संख्या पर 36 रन से हीरोज ने इस मुकाबले को जीत लिया है। 8.2 ओवर में 75 रन पर समाप्त हुई तेलुगु वॉरियर्स की पारी। शानदार प्रदर्शन पहले बल्लेबाजी में हीरोज का, उसके बाद गेंदबाजी, उसके बाद क्षेत्र रक्षण, हर एक डिपार्टमेंट के अंदर आज आला दर्जे की परफॉर्मेंस देते हुए हीरोज। तो टाइगर जिंदा था, टाइगर जिंदा रहेगा आपकी स्क्रीन पर। और मेरे स्क्रीन पे सिद्धांत दिख रहे हैं, बहुत अच्छा बोल्ड किया उन्होंने। टाइगर की जब आप बात करते हैं, उस सम्मान की बात करते हैं उनकी, टाइगर से जुड़ी हर फिल्में हिट हुई हैं। क्रॉस द लाइन खेलना चाहते थे, बल्ले और गेंद के बीच कहीं कोई संपर्क नहीं, खुशी का माहौल अब। और ये उठा लिया है, जी हाँ, अरबाज खान ने और रितेश देशमुख ने उठा लिया है उन्हें। उठाया भी क्यों ना, 36 रन से जीत जो उन्हें दिलाई है। आप इतने ज्यादा खुश हैं वॉरियर्स की हार पर और हीरोज की जीत पर, सोहेल खान है, करेक्शन चाहेंगे, अरबाज आज यहाँ पर उपस्थित नहीं है, सलमान खान है और सोहेल खान है। फिलहाल सलमान दबंग खान, सलमान टाइगर खान, सलमान सुल्तान खान, जितने खिताबों से इनको नवाजा जाए उतना कम, लेकिन इनकी उपस्थिति में जीत दर्ज होना ये एक बड़ी बात है। पैक कर रहे थे अपनी टीम को और उपस्थिति मात्र से क्या फर्क पड़ता है ये दिखाया आज हीरोज ने। ये है बैटिंग कार्ड तेलुगु वॉरियर्स का, सचिन ने किए 15, अखिल ने खेली 15 रन की पारी और इनके अलावा कोई भी बल्लेबाज कोई खास योगदान नहीं दे सका। अश्विन ने कुछ हद तक फाइट की, 9 गेंदों पर 13 रन जरूर बनाए थे, लेकिन इट वॉज नॉट इनफ
get the total of 112. और ये है तेलुगु वॉरियर्स की तरफ से खेली गई पार्टनरशिप. सचिन और अखिल ने पहले विकेट के लिए अच्छी एक पार्टनरशिप दे दी थी और दिखाया था कि शायद वो यहाँ से इस मुकाबले को क्रैप कर लेंगे, लेकिन मिडिल ऑर्डर पूरी तरह से ध्वस्त हुआ और परिणाम ये कि 75 पर ऑल आउट हुई तेलुगु वॉरियर्स. बॉलिंग की बात करें तो मुंबई की तरफ से बॉबी देओल ने दो ओवर में 19 रन दिए, एक विकेट उन्हें मिला. शरद को कोई विकेट नहीं मिला, एक ओवर में 20 रन उन्होंने दिया. सिद्धांत ने 1.2 ओवर में 14 रन देके 3 विकेट लिए. राजा ने 3 विकेट लिए 2 ओवर में 12 रन देके. और अपूर्वा क्या गजब की गेंदबाजी, 2 ओवर 10 रन और 3 विकेट. तो ये रहा स्कोर और 111 पे 5 बनाई मुंबई ने पहले बैटिंग करते हुए और तेलुगु वॉरियर्स की टीम 75 रन बना के ऑल आउट हो गई और 36 रनों से इतने बड़े अंतर से रन जीता है, ये मैच जीता है मुंबई ने कि उनका रन रेट बहुत ऊपर चला गया है. बिल्कुल, और फिलहाल ओपोनेंट टीम को बधाइयां देते हुए सलमान खान, लेकिन सबको इंतजार है कि आज के इस मुकाबले के मैन ऑफ द मैच कौन होंगे. सिद्धांत ने शानदार कैच पकड़ा, 3 विकेट लिए, अपूर्वा ने 3 विकेट हासिल किए और राजा ने भी 3 विकेट हासिल किए, लेकिन ये अपूर्वा थे जिन्होंने बल्लेबाजी करते हुए डिफरेंस पैदा किया था. 34 रन की पारी खेली थी 17 गेंदों का सामना करते हुए. तो मेरे ख्याल में ही इज द बेस्ट डिजर्विंग कैंडिडेट फॉर द मैन ऑफ द मैच टुडे. और फिलहाल देखेंगे मैन ऑफ द मैच कौन होगा, लेकिन लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक. ब्रेक के उस पार यही पता करते हैं कि मैन ऑफ द मैच कौन है. Back with the 3 results of the day. And then go to the presentation. Hang on a second. And go. Change. Yeah. जाओ. Yeah, so please make them stand in the order that they are meant, they are written. Varusha, is it still talking to you? I know. Where's Randall 1 and 2? शेरा भी इसके पीछे खड़ा होगा क्या प्रेजेंटेशन में भी? द अदर साइड, ऑन द अदर साइड. ऑलमोस्ट रेडी. हु एल्स हैज टू कम? हैव एवरीबॉडी कम? ओके गुड. सो वी आर गुड फॉर द प्रेजेंटेशन. 2.5 minutes. Check. 2.5 minutes. We'll go quickly to the presentation. We'll come and we'll go. Let's go back. Let's go down for the post-match presentation. Just the bumper, guys. We don't have the time. We're running over. So red. Check. We'll take red. 2 minutes. 2 minutes. You, Alisha. 2 minutes. What are the things you're doing, Alisha? Just run me through them. Okay. Then, there's no catch, whatever special category catch nonsense. No, just another match, and Salman gives it away. Not by Salman. Yeah, whatever. But yeah, tell them to go back towards the backdrop. Why are they standing so in front? And even she needs to look towards more towards the camera.
So you know which is your camera? That, this one, yeah. So keep looking at your camera, okay? So handle one, can you come out wide to a, show me wide, keep coming out. Pura nahi hai papas, theek hai, go back. Just stay with her then. And handle two, then I'll go back to her, you go to a wide shot then handle two, okay? Yeah, just there and then bring whoever is getting the, yeah, them. इसको हटाओ शेर को उठाओ वहाँ से यार उसको बोलो तो पीछे हो जाए आई नीड शॉट्स तुम्हें शॉट नहीं मिलेंगे अदरवाइज पीछे कर दो शेर को बोलो पीछे हो जाए इन लोगों को हाँ पीछे कर दो सो दैट उनको बोलो शॉट नहीं मिल रहे मुझे जो भी लोग हैं खड़े इनको जैकेट वाले को पीछे करो शेर को पीछे करो शॉट नहीं मिल रहे हमें तो जस्ट टेल हूएवर फ्लोर गेट दिस गाइस टू गो बैक अ लिटिल बिट प्लीज हाँ पीछे करो उनको ओके स्टैंड बाय 10 seconds टू द बंपर कमेंट्री सीधा बोलेंगे पोस्ट मैच प्रेजेंटेशन के लिए चलते हैं टू वलुशा टू वन रोल ए ऑडियो चलते हैं पोस्ट मैच प्रेजेंटेशन के लिए वलुशा के पास Good evening and welcome to the presentation ceremony. What a fantastic match today between Mumbai Heroes and Telugu Warriors. On my left, we have Salman Khan and Suhail Khan for Mumbai Heroes, Sachin Joshi and Akhil for Telugu Warriors. We also have hosting partner Pavan Jangid for Signature Cricket. Our man of the match this evening. No doubt who this man is going to be. Can I hear the name? Man of the match, Apoorva Lakia, for his all-round performance, batting 34 runs from 17 balls, bowling 2 overs, 10 runs, 3 main wickets. Can we have Salman Khan please present him with this award? Apoorva, please do tell us, how is it winning this? I mean, it was great performance. I think we've broken two jinxes. Whenever Salman sir comes, we've never won. So he's lucky for us this time. We finally won, and I think this trip he's going to be really happy. And second one, we won Telugu as a team, and that's the most important thing. And they are really good players. And 10 years ago. Someone wants to ask you something. Hold on. When was the last time you got this applause? I made a film called Shootout at Lokhandwala. Fantastic. Yes. That was a long time ago, so I feel very good today. So was there any pressure with Salman being on the field today? Was there like in any pressure at all? You know, we are in awe. We don't, he's there, pumps us up, we try our best. Rockstar, what can I say? A little speechless there, Apoorva. He's just fantastic. It's always good to have him and he just pumps all of us up. And we actually want to win for him because we always say that even when he came today, we were talking about how he makes his trip from his busy schedule and we've never won and we have to change that. And I think we finally changed it as a team. And I think everyone played really well as a team. And three cheers for Mumbai. Yes, three cheers for Mumbai Heroes. Well done, boys. Over to you guys at the box. Thanks a lot, Valusha. Three cheers for Mumbai guys. Ala re ala, Mumbai. के हीरोज जैसा कि ये गाना लगातार मैदान में चल रहा था और एक अलग ही अंदाज देखने को मिला मुंबई हीरोज का बहुत ही शानदार तरीके से जीत दर्ज की और उसके बाद अब यहां पर आज का तीसरा मैच कर्नाटका बुलडोजर्स और पंजाब दे शेर सेलिब्रिटी क्रिकेट लीग T10 2019 लेते हैं एक ब्रेक लेते हैं एक ब्रेक मिलते हैं बहुत जल्दी आपसे भेज दो यार इनको हमारे पक्को क्या करना है टॉस करना है और उसके बाद we have 140 also ना teams toss teams and 140 तो इनको थोड़ा जल्दी भेज दिया हमने कोई बात नहीं अब चलेगा तो चलेगा blue is it bumper not titles okay. so
the bumper. So for the next match, let's see what happened at the toss. The team sheets. Yeah, bump, quickly, it'll be a quick, it's already almost, this is meant to start at what time? At 8 o'clock. Almost 50 minutes late. Yeah. 45 minutes, I guess. So, match coming up, toss, team sheets, and that... Where's the bumper coming from? The bumper is on red. Red, check. This is a 2 minute, right? How long to go? So matchup coming up. Yeah, matchup and then the toss. Toss. EVS, keep the toss handy. Yeah. EVS. Yes, sir. Keep the toss. Home team Punjab de share in action. कहाँ है toss कहाँ से आएगी blue green से आएगी हाँ yes. कल मौका Check. नहीं मिला उन्हें so we'll go from red to beauty with matchup and then go to toss straight 10 seconds two one roll it एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत कर्नाटक का बुलडोजर्स और पंजाब दे शेर आज के इस तीसरे मैच में आमने सामने सीसीएल T10 2019 मैच नंबर 6 लाइव फ्रॉम चंडीगढ़ सेक्टर 16 चलते हैं वलुशा के पास टॉस के लिए वी हैव विटनेस्ड क्रैकर्स ऑफ गेम्स दिस इवनिंग देयर इज येट मोर टू कम We have with us Karnataka Bulldozers versus Punjab this share. We have captains with us, Pradeep from Karnataka Bulldozers. We also have Rajiv, Priya, Sudeep. And we have Sonu Sood for Punjab this share and Navraj Hans as the vice captains for Punjab this share. We have with us our match referee who's going to toss the coin. Very crucial moment right now. Who's going to call this one? Okay, I'll take it from. All right. What do you say? Heads, we'll say it. Head. Heads. Okay. Heads. He's asked for heads? It's head. It is heads. So, you have won. What are you deciding to do today? We're going to bat first. Well, very clear. We're going to bat. Why are we batting first? No, I think we'll just come with open. This is the first game, actually. The last one got postponed. So we just want to play free of any kind of pressure. So we'll try to build up a good total so that the second team can play under some kind of pressure. Yeah. I think that's a great idea. All the best to you guys. Would you have probably batted first? ಮೊದಲನೇದಾಗಿ ಎಲ್ಲ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಕನ್ನಡಿಗರಿಗೆ ಸುದೀಪ್ ಅಣ್ಣನ ಕಡೆಯಿಂದ ಹಾಗೂ ಕರ್ನಾಟಕ ಬುಲ್ಡೋಸರ್ಸ್ ಕಡೆಯಿಂದ ನಮಸ್ಕಾರ Yeah, we wanted to bat first, but it's okay. It's a T10, so anything can happen. It's a very short one. You scared me there right in the beginning because I was trying to keep up with all of that. That's my language, Kannada. Well, it was really good to hear. Here you go. So we have the match going today, and we have decided, Sonu Sood has won the toss and decided to bat. Let's see how this one pans out for them. टॉस जीता और पहले बल्लेबाजी का फैसला किया पंजाब दे शेर कर्नाटक बुलडोजर्स की टीम राजीव सौरव टीम के विकेटकीपर प्रदीप सुदीप कृष्णा चंदन जयराम प्रताप प्रसन्ना गणेश और निरूप वहीं दूसरी तरफ पंजाब दे शेर नवराज कवि आर्यमान राजीव गुलजार एमी क्राउड बब्बल जी गिल सोनू सूद टीम के कप्तान और बलराज कुल मिलाकर के उम्मीद करते हैं कि दोनों टीमें खेल के मैदान में जोरदार प्रदर्शन करेंगी हालांकि पंजाब की टीम को कल मौका नहीं मिला था मौसम खराब होने की वजह से मैच कॉल्ड ऑफ कर दिया था लेते हैं एक ब्रेक मिलते हैं थोड़ी देर में Singapore, 1 minute, 40 second break.
Sorry, who's talking to me? Ellargu namaskara. Kon? Sudeep? Haan, pata nahi? Shooting shooting kar raha hoga. Hai to sahi? Achha, captain nahi ho, but khel rahe ho. Achha, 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 achha. Hey, bumpa, please. Blue, blue, blue. Please tell us before you do that. Guys, don't scare us. 10 to bumper. 4, 3, 2, 1, roll it. टेंडल वुड और पॉलीवुड की दो टीमें आमने सामने होंगी आज के इस मैच में, कर्नाटका बुलडोजर्स और पंजाब दे शेर। टॉस जीता पंजाब के कप्तान सोनू सूद ने और कहा कि एक अच्छा टोटल बनाना चाहते हैं पहले बैटिंग करके। कुछ हो रहा है क्या उस पे? पीए पे तो कुछ नहीं हो रहा।